भिखारी की मदद क्यों की उत्तर आवश्य भिखारी के पांव पे गहरी चोट लगी थी उसमें से खून बह रहा था उसे अस्पताल पहुंचाना जरूरी था देवेंद्र के लिए मानव की सेवा सबसे पहला कर्तव्य था इंसान की सेवा ही उसकी दृष्टि में सबसे बड़ा धर्म था इसलिए परीक्षा होने के बावजूद उसने भिखारी की मदद की बीजो प्रधान ने निर्णय देवेंद्र को पिता को बधाई क्यों दी उत्तर उत्तरावश देवेंद्र मेघावे विद्यार्थी था स्कूल की परीक्षा में उसका पास होना निश्चित था इसके साथ ही उसने बूढ़े भिखारी की सहायता की थी अपनी परीक्षा के बावजूद उसने उसे अस्पताल में भी भर्ती करवाया था इस तरह वह इंसानियत की परीक्षा में भी पास हो गया था

સેન્ડ ઓટીપી ડાયલ કર્યા બાદ પેજ ખુલતા તમે એક્ઝામ પેપરમાં જે એકમ કસોટીના દરેક પેપર જોઈ શકો છો આ પેજ ખોલતા તમને દરેક ધોરણ જોવા મળશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કરતા તેમના વિષયો જોવા મળશે અને કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કરતા તેમના પાઠ જોવા મળશે અને પાઠ પર ક્લિક કરતા પાઠની સમજૂતી

वह पूरी तरह असह्य हो गया था अगर देवेंद्र ने उसे अस्पताल में भर्ती न कराता इंसान की सेवा व्यक्ति का सबसे पहला कर्तव्य और सबसे बड़ा धर्म होता है देवेंद्र ने इसी कर्तव्य और धर्म का पालन किया था इसलिए उसने जो किया वह सही किया था प्रश्न बे आप स्कूल में मैदान में खेल रहे हैं और आपके साथ ही में मोच आ गई तो आप क्या करेंगे चर्चा कीजिए मैं अरे रघु तू क्यों लंगड़ा रहा है रघु खेलते खेलते मेरे पैर में मोच आ गई है मैं ठीक से चल नहीं सकता मैं ठहर में स्कूल में प्राथमिक चिकित्सा केंद्र से आयोड लेकर आता हूँ मैंने लाकर मलम रघु को मोच वाले स्थान पर लगाया कुछ देर बाद रघु यार तेरे इलाज ने तो कमाल कर दिया अब मैं ठीक से चल सकता धन्यवान के पात्र है प्रश्न लिंग के आधार पर वाक्य सही है या गलत अगर वाक्य गलत है तो सुधार कर दोबारा लिखिए। पहलू मेरे पास एक बड़ी संदूक है बीजू सही वाक्य मेरे पास एक बड़ी संदूक है मैंने अहमदाबाद से अंबाजी की टिकट ली रावण के साथ युद्ध में राम का खाली जगह हुआ जब जवाब विजय मैंने खाली जगह खरीदी रमेश की खाली जगह विशाल है स्कूल सही वाक्य अवश्य रमेश का स्कूल विशाल है आपकी खाली जगह मधुर है आवाज रोहन को क्रिकेट खेलने में ही बड़ा मजा आता है आठवों हमें पौष्टिक खाली जगह लेना चाहिए खुराक मैंने एक सुंदर खाली जगह देखा आज भारी खाली जगह हुआ बरसात प्रश्न चार निम्नलिखित वाक्यों का वचन परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखेमा पहलू लड़के मैदान में खेल रहे हैं। तो जब अच्छे लड़का मैदान में, में खेल रहा है। बीजू आकाश में पक्षी उड़ रहे हैं। तो जब अच्छे आकाश में पक्षी उड़ रहा है। त्रिजो मैंने आज एक व्यक्ति की मदद की। मैंने आज कई व्यक्तियों की मदद की। चौथा उद्यान में हरा-भरा भरा पेड़ है। उद्यान में हरे-भरे पेड़ है पांचवे मेरी किताब मेरी वापस दीजिए मेरी किताबें वापस दीजिए थैंक यू